کھلے آسمان میں خوابوں کے پرندے اڑے، دل کے جہاں میں خوابوں کے پرندے لگتا ہے اب ہے جاگے ہم، فکر جو تھی پیچھے رہ گئی نکلے ان سے آگے ہم، ہوا میں بہ رہی ہے زندگی، یہ ہم سے کہہ رہی ہے زندگی، او ہو اب تو جو بھی ہو سو کہ جہاں میں خوابوں کے پرندے ہو، کیا پتا جائیں گے کہاں، کسی نے چھوا تو ہی ہوا، پھرتے ہیں میں کہ ہم، ہوئی ہے گئی باتیں نہیں جب ہے ایسے بہ کے ہم، روشنی ملی اب راہ میں ہے ایک دلکشی سی برسی، ہر خوشی ملی اب زندگی پہ ہے زندگی سی برسی، اب جینا ہم نے سیکھا ہے، یاد ہے کل آیا تھا وہ پر۔ ہائے فرینڈز، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اس بار چلڈرنز ڈے کی سیلیبریشن میں اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ کر رہا ہوں، اور آپ مجھے دیکھ رہے ہیں کہ میں اکیلا نہیں ہوں، میرے ساتھ اس سمے میرے اسٹوڈنٹس ہیں، کچھ لوگ تو فریم میں آنے کی بہت ایکسائٹیڈ ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ بس کیسے بھی کر کے ہم لوگ فریم میں آ جائیں۔ یہ میرا بہت شیطان اسٹوڈنٹ ہے نکھل، نائنتھ کلاس کا۔ خیر جو بھی ہے، میں آپ کا زیادہ سمے نہیں لوں گا، آپ کو بہت جلد یہ کہنا چاہوں گا کہ چلڈرنس ڈے کے سیلیبریشن کے لیے ہم لوگ نکل چکے ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں اکیلا نہیں ہوں، ہم لوگ بس میں ہیں، اور میرے پیچھے آپ کو کافی سارے اسٹوڈنٹس، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ کافی سارے اسٹوڈنٹس انجوائے کرتے جائیں گے۔ تو بہت زیادہ ہے، میں جانتا نہیں ہوں کہ میری آواز آپ تک پہنچ بھی رہی ہوگی نہیں پہنچ رہی ہوگی، بٹ کوشش کروں گا کہ جلد سے جلد آپ کو ایک بار سب سے ہائے ہیلو کرا دوں۔ اینڈ یو کین سی فرنٹ میں بھی کچھ اسٹوڈینٹس ہیں، اینڈ سے ایوریبڈی سے ہائے، اینڈ دین ٹیکنگ اباؤٹ ٹرن یو کین اگین سی کہ پیچھے کچھ اسٹوڈینٹس ہیں، کچھ لوگ ہیں جو ابھی سوئے ہوئے ہیں اور کچھ لوگ ہیں جو جگ گئے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں۔ خیر ہم لوگ کاربٹ آلموسٹ پہنچ چکے ہیں، اینڈ بہت جلد ہم لوگ بس سے اترنے والے ہیں ہمارے ریزورٹ میں پہنچ کے۔ وی آر گوئنگ ٹو سیلیبریٹ دا انٹائر چلڈرنس ڈے، اینڈ دا سیلیبریشن از گوئنگ ٹو بی سم تھنگ ریئلی یونیک، سو جسٹ اسٹے ٹیون، کیپ واچنگ، آپ دیکھیے آگے کیا ہونے والا ہے۔
तो आप देख रहे हैं कि मेरे स्टूडेंट्स कैसे एंजॉय कर रहे हैं एंड यू कैन सी दैट ऑल द स्टूडेंट्स आर हैविंग अ नाइस एंड अ वेरी एंजॉयबल पूल पार्टी सो आई विल जस्ट आस्क ऑल ऑफ देम टू से हाय टू यू यस ऑल ऑफ यू से हाय एंड ऑल ऑफ देम आर सेलिब्रेटिंग एंड दे आर एंजॉयिंग विद मी एंड वी ऑल आर हियर एंजॉयिंग इन द Corbett National Park and we're having a very nice pool party. Happy Children's Day to all of my students. Pamela! So, aap dekh rahe hain ki kaise wo enjoy kar rahe hain and I'm very happy with all of them. So, keep enjoying. Stay blessed, all of you. Thank you. सबसे न्यारा जटा का छोरा जटा का छोरा जटा का छोरा जटा का छोरा
20 minutes later. Day two. Hi friends, और जैसा कि आप जानते हैं कि मैं पहले भी आपके सामने आया था और अब मैं वापस से बस में हूँ, बट अब हम सफर पे जा नहीं रहे हैं, अब हम वापस आ रहे हैं। बिल्कुल सही आपने सुना, दिस इज़ द टाइम व्हेन वी आर रिटर्निंग बैक। एंड हमारा कॉर्बेट का जो टूर है वो बहुत ही अच्छा रहा और बहुत ही कामयाब रहा। आप देख रहे हैं बस में मस्ती चल रही है। खैर, मैं चाहूँगा कि अब कोशिश करूँगा कि आपको हर एक स्टूडेंट के पास ले जाऊँ, काफ़ी सारे हैं, कि सब लोग अपना कुछ ना कुछ फीडबैक आपके साथ शेयर करें, ताकि हम लोगों को मोटिवेशन मिले, हम भविष्य में और भी अच्छे एजुकेशनल टूर्स, एंटरटेनमेंट, मस्ती और कई सारी चीज़ों के लिए हम टूर्स ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। एंड वट एवर थिंग्स वी डिड वॉज जस्ट टू मेक ईच एंड एवरी मोमेंट फॉर आर स्टूडेंट्स मेमोरेबल। सो आई विश वंस अगेन टू ऑल द चिल्ड्रंस वेरी हैप्पी चिल्ड्रंस डे ऑन दिस इवेंट, ऑन दिस पर्टिकुलर यू नो चिल्ड्रंस डे ऑफ ईयर 2018। आई विश दैट ऑल स्टूडेंट्स, ऑल चिल्ड्रन अक्रॉस द ग्लोब मे गेट ऑल देयर विशेज कम ट्रू, एंड मे यू ऑल बी ब्लेस्ड विद मेजॉरिटी ऑफ success, with maximum happiness, with lots of joy, lots of love and care from your near and dear ones. So, चलिए जानते हैं कैसा feedback रहा हमारे द्वारा students को दिए गए इस gift का। हमने gift दिया उनको कि we just took them to Corbett to celebrate Children's Day. So, let's see how did they felt. एक-एक करके जानते हैं और मेरे पास सबसे नजदीक बैठे हैं शिवम। तो मैं शिवम से पूछना चाहूँगा, शिवम share something, आपको कैसा लगा, आप क्या कहना चाहेंगे? इट्स अ नाइस ट्रिप, हमें बहुत कुछ सीखने के लिए मिला और बहुत मज़ा आया दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड करना और बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली, बहुत मज़ा आया था। इट्स अ नाइस ट्रिप टू, मतलब ये मेरे लाइफ का बहुत अच्छा एक पार्ट, एक बहुत अच्छा पॉइंट बन गया, मुझे बहुत मज़ा आया। वो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आइए, शिवम के साथ बैठे हैं आदित्य रतन। मैं अपने स्टूडेंट को प्यार से बुलाता हूँ महाराजा आदित्य रतन। नाम देखिए ना कितना मज़ेदार है। आइए जानते हैं महाराजा रतन सिंह का क्या कहना है। सो महाराजा रतन सिंह, आप मेरे बहुत ही बेहतरीन स्टूडेंट हैं
पढ़ाई बहुत कम करते हैं नो डाउट, खड़े होके बोलो खड़े होके। आपको कैसा लगा और आप क्या कहना चाहेंगे? सर मेरे को बहुत अच्छा लगा, दोस्त के साथ टाइम स्पेंड करने लगा और ये एक मतलब पॉइंट बन गया, ये मेरे को याद रहेगा कि मैं लाइफ में कहीं गया था जिम गवर्नमेंट और मैं ट्यूशन के साथ गया था। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। सो वी हैव नाउ वन मोर स्टूडेंट निमित, जो अपने आपको छुपाने की पूरी कोशिश कर रहा है। ये देखिए आप देख रहे हैं कि निमित अपने आपको छुपाने की कोशिश कर रहा है, तो एक बार जानते हैं कि निमित का क्या कहना है। ये हमारा गोलू मोलू है, इसको हम प्यार से छोटू भालू कहते हैं। तो लेट्स से कि ही इज वेरी क्यूट आप देख रहे हैं, ठीक है, आप इसके दीवाने मत हो जाना, ठीक है। बहुत सारी गर्ल्स इसको बहुत पसंद करती है क्योंकि क्यूट लगता है। आइए फिर भी जानते हैं कि निमित का क्या कहना है, हाउ वॉज ही हैप्पी। एंड आपको बताना चाहूँगा, निमित की आधी खुशी तो तभी पूरी हो गई थी व्हेन निमित गॉट अ चांस to be a part, you know, as a roommate of one of our very famous ex-students, Hardik. आपने नाम सुना है पहले भी, बिल्कुल सही। वो सब लोग जो मुझे देख रहे हैं वो नाम आपने पहले भी सुना है, अगर आपने मेरा पहले एक वीडियो देखा था। Hardik is one of the famous YouTubers, Logical Bakwas channel आपने देखा है, और मेरा बहुत ही प्यारा स्टूडेंट है जिसपे मुझे आज भी बहुत गर्व महसूस होता है। तो चलिए ये Hardik के साथ रुका था बिल्कुल, और Hardik ने अपने व्लॉग्स बनाए हैं इसके साथ, आप Hardik के चैनल पर जाके देखिएगा। मेरा स्टूडेंट है, लॉजिकल बकवास उसका चैनल है। तो आइए जानते हैं निमित का क्या कहना है। निमित, बहुत अच्छी ट्रिप थी, बहुत मजा आया वहाँ पे, बहुत कुछ सीखने को मिला, बहुत टाइम स्पेंड किया अपने दोस्तों के साथ और Hardik भैया के साथ भी बहुत टाइम स्पेंड किया। हाँ Hardik बिल्कुल इसके नीचे बैठा है, ये देखिए, लेट्स टेक यू टू Hardik। Hardik, व्हाट यू हैव टू से, व्हाट यू हैव टू शेयर विद ऑल ऑफ अस, आप क्या कहना चाहेंगे अपने लॉजिकल बकवास के स्टाइल में? Everyone is a boomy dick, Chibur Hardik, and you're watching Logical Bakwas, but अभी मैं Logical Bakwas पे नहीं हूँ, मैं अभी उन भैया के साथ हूँ। तो अभी हम कॉर्बिट की ट्रिप से वापस आ चुके हैं और आप देख सकते हैं मेरा काम चल रहा है, मैं अभी ड्रोन की फुटेज कॉपी कर रहा हूँ। तो मैंने ड्रोन के शॉट्स भी लिए और काफ़ी अच्छी ट्रिप थी, और पहली बार मैं भैया के साथ भी गया हूँ कोई लंबे टूर पर, तो अच्छा था, और निमित के साथ भी बहुत मजे किए। चलिए, सो वी हैव वन मोर स्टूडेंट, एक पीछे से आया है, मेरे को तंग करता हुआ कि भैया मुझे भी आना है इस फीडबैक में, मैं भी दुनिया को बताना चाहता हूँ कि मैं कितना खुश था। तो आप देख रहे हैं, सो गाइस कैन वी ऑल हैव अ चीयर, लाउड चीयर, इस समय हम सब लोग एक साथ कैप्चर हो रहे हैं, सो कैन वी हैव अ लाउड चीयर ऑफ यू, ये देख रहे हैं कि कितने मेरे सभी स्टूडेंट्स एक्साइटेड हैं। मैं सबसे तो फीडबैक नहीं दिलवा सकता हूं, लेकिन हाँ कोशिश करूंगा कि हर बच्चा अपनी कुछ ना कुछ फीलिंग्स आपके साथ जरूर शेयर करे। एक मुझे पकड़ के लाया निखिल, आइए निखिल, ये देखिए ये सबसे शैतान है, ये क्लास में सबसे हाईएस्ट मार्क्स लाता है, अगर 50 मार्क्स का टेस्ट है तो 0 तो ले ही आता है। आइए देखिए क्या कहता है। बढ़िया था, यानी कि होटल वगैरह सब बढ़िया था। मैं तो आपको बस एक ही एडवाइस दूंगा कि एक बार तो जिम कॉर्बेट घूमो ही घूमो, कहीं जाओ ना जाओ इस होटल में और सफारी में जरूर। बहुत बढ़िया। सो आई विल टेक यू टू सम ऑफ माय मोर स्टूडेंट्स, एंड वी हैव रिया एंड ईशा। रिया एंड ईशा, यू हैव समथिंग टू शेयर विद ऑल द ऑडियंस। सो फॉर अस इट वाज अ वेरी मेमोरेबल एंड अ ग्रेट ट्रिप, एंड व्हेन वी गॉट टू नो दैट यू आर टेकिंग अस टू जिम कॉर्बेट, दिस ट्रिप वुड बी अ वेरी मेमोरेबल एंड इट वुड ऑलवेज रिमेन इन आवर मेमोरीज। Because for us, Aman sir and all the mentors of Gunnar Academy are just like a family. Aman sir is not just a teacher, he is a mentor, a friend and a father figure. Thank you, Riya. Thank you, Isha. We have Devika and Parul as well. And let's see what they have to share with us. Sir, it was a very good trip. And बहुत अच्छा ट्रिप था, मेमोरेबल था, डीजे नाइट बहुत अच्छी थी, बॉन्ड फायर बहुत अच्छा था, वेन्यू बहुत अच्छा था और पिक्चर्स लेने के लिए बहुत अच्छा जगह। चलिए अब आइए थोड़े से बैक बेंचर्स, आप देख रहे हैं, ये देखिए अपना चेहरा छुपाने की कोशिश कर रहे हैं ये कि भैया हमें बोलने का मौका ना मिले। तो ये बैक बेंचर्स हैं, बट कोई बात नहीं, हम इनको भी एक बार कैप्चर करते हैं और जानते हैं क्या कहना चाहते हैं। तो हु इज गोइंग टू सी, ये तो अपना चेहरा छुपा रहे हैं, तो अपना चेहरा छुपा रहे हैं। वेयर इज वैभव, टेक द फीडबैक ऑफ वैभव। वैभव, यू हैव समथिंग टू शेयर, वैभव आप कुछ कहना चाहेंगे? कुछ भी आप कहना चाहें, मेरा मकसद ये नहीं था कि मैं आपको ये बताऊं कि क्या फीडबैक था, मेरा मकसद ये था कि इन लोगों को अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करने का मौका मिले। And this is what we have been doing, apart from just teaching, creating good memories for all the students, giving them a good time to enjoy, and that is why
You can say that Guru Nanak Academy is one of the best CBSE coaching academies, emerging as one of the best CBSE coaching academies in India, trying to change the lives of education, trying to change the lives of, you know, every children. In fact, lives of every children through quality education. Jisam kehte hain shiksha sanskaro ke saath and masti saath mein. Lekin padhai sabse pehle. So main yahi kehna chahunga before taking off ki sabse pehle aapke liye padhai zaruri hai. Ek student hone ke nate aapko imandari se padhna chahiye, mehnat karni chahiye aur aap mere channel ke sabhi videos dekh rahe hain. Aap unhe dekhiye, mehnat kariye. Masti should be limited but padhai should be maximum. So guys, I would just like to say thank you to all the viewers, all the fans, all my students across the globe who has been watching all my videos on the YouTube channel. Aap sirf feedback wala video mat dekhiye. Corbett ka is pura ka behtareen video bana hai, bahut behtareen video bana hai. Corbett ka jo ye visit tha mere sabhi students ke liye, ye bahut hi fantastic tha. Aur ha, bhavishya mein main kuch aur karne wala hu. Main soch raha hu all over India mere jitne bhi fans hain, jitne bhi students hain, un sabko ek invite bheju and bhavishya mein un sab ke saath thoda time spend karu. So I will just make sure कि मैं ऐसा जरूर कुछ कर पाऊँ. सो लेट्स सी व्हाट कैन हैपन. इंशाल्लाह हम बहुत जल्द मुलाकात करेंगे. सो स्टे ट्यून्ड. थैंक यू. कीप वॉचिंग. पीस आउट.